देखो अभी हम जंगल के लिए जा रहे हैं सभी फ्रेंड्स। अभी लकड़ी काटने के लिए ये जी यहाँ पे ये दो छोटू है ना, ये इनके साथ ये मशीन है लकड़ी काटने के लिए। हाँ, तो अभी हम जा रहे हैं यहाँ के लिए, सभी 4-5 बंदे हैं। तो अभी हम दिखाएंगे आपको सब कुछ, कैसे क्या काटना है। ये मालूम है क्या है? हाँ, ये नापने के लिए। नापने के लिए फीता होता है ये। हाँ, और अभी देखो अभी आपको हम सब कुछ दिखा देंगे, हम कैसे काटते हैं, क्या करना है, कहाँ लेना है, ये सब कुछ दिखा देंगे। नंबर 4 ये यहाँ पे जंगल है, ये कपाट नंबर 55 है। इसको हमने यहाँ पे ये वाले पेड़ काटने हैं, ये लद्दाखी पेड़ है। ये जो है जोड़ कर तो ज़रा, ये जो है ये यहाँ का कपाट नंबर 52 है और लद्दाख का। यहाँ पर ऐसे पेड़ों को काटा जाता है और उसी की जो है मतलब मकान शकान में डालने के काम आता है वो। तो यहाँ पे ये लकड़ी मिलती है और कुछ नहीं मिलता है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ लद्दाख यहाँ में पे इस मकान पेड़ बनाना का होगा तो नाम सारे होता है पेड़ मिलते हैं। सफ़ेदा। बस ये काटने हैं हम यहाँ पे। अभी देखते जाओ हमें क्या करना है, यहाँ पे क्या कर रहे हैं लकड़ी ये काटने हमारे जा रहे हैं साथी अभी। है। ये देखो ये एक पेड़ है, ये काटना है। ये तो जंगल देखो में ये अभी चोर आधा पकड़े आए। काटा है इसने, कटाई शुरू हो गई है। हाँ, इधर मार के लगा है अभी अभी। अभी आधा काटा आप है। देख रहे हो कि ऐसे वाले ये हमने इसका काट हमने दिए, ऐसे बल्ली वाले। का एक स्टैंड बनाया है, क्योंकि ये थोड़ा ऊंचा है ना, इसलिए काटने के लिए दिक्कत नहीं आएगी। और जो ये एक बल्ली है, ये पुरानी काटी हुई थी यहाँ पे, ये अभी हमने ऊपर लेना है, दिखाएंगे आपको हमने ये कहाँ लेनी है। हाँ, अभी सब कुछ दिखा देंगे आपको। देखो अभी हमने ये बल्ली उठाई है, ये अभी हमने ऊपर लेनी है, हम दिखा देंगे हमने कहाँ लेनी है। हाँ, ये बंदों को भेज दिया मैंने बल्ली लेके। अभी ये जा रहे हैं ऊपर जो मकान को लगानी है, और इससे आगे का रास्ता ये खुद दिखाएंगे आपको। आराम से। तो सुन भाई, आराम से। अभी देखो यहाँ पे रास्ते की किल्लत है, बेचारा बंदा बैठ गया वहाँ पे, अभी चल निकल रहा है वहाँ से।